नमस्कार दोस्तों, फिर से एक न्यू वीडियो में हेमंत स्वागत करता हूं हमारे चैनल हेमंत शॉप में। दोस्तों हमारे पास एक कस्टमर सीलिंग फैन रिपेयर करने के लिए ले आया है। दोस्तों इसका प्रॉब्लम क्या कि जो सीलिंग फैन अंदर में जो कॉइल है इससे जल गया है और बेरिंग साउंड कर रहे हैं। दोस्तों कैसे बेरिंग ग्रीसिंग करते हैं और न्यू कॉइल डालते हैं सीलिंग फैन में, चलिए इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। दोस्तों हमारे चैनल को पहली बार आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो एंड तक देखिए। चलिए स्टेप बाय स्टेप वीडियो को सीलिंग फैन कैसे बेरिंग ग्रीसिंग और कॉइल लगाता है आपको मैं दिखाऊँगा।